आपने कभी सुना है एक इंसान जो पूरा का पूरा जहाज ही खा गया? ये कोई मजाक नहीं, ये एक सच्ची कहानी है मिशेल लोटिटो की। मिशेल लोटिटो जो कि फ्रांस में रहने वाला था, जिसे लोग मिस्टर ऑल ईट भी कहते थे, वो साइकिल, टीवी, कांच के ग्लास, यहाँ तक कि पूरा का पूरा बेड भी खा चुका था। डॉक्टर के रिपोर्ट के मुताबिक उसकी पेट की आंत एक नॉर्मल इंसान से भी ज्यादा मोटी थी। साथ ही उसका डाइजेस्टिव सिस्टम इतना तेज था कि कोई नॉन ईटेबल चीज भी वो पचा सकता था। मिशेल लोटिटो की सबसे बड़ी उपलब्धि पूरा का पूरा एक प्लेन खाना थी। 1978 से 1980 तक उसने पूरा का पूरा एक सेस्ना 150 प्लेन छोटे छोटे टुकड़े कर खा लिया, और ये सब पूरी तरह से डॉक्यूमेंट और मेडिकली वेरीफाइड है। मिशेल लोटिटो का नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज है, क्योंकि उसने ऐसी चीज कर दिखाई जो शायद दुनिया में कोई दूसरी बार कर भी नहीं पाएगा।